हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक सुमो हरियाणा। आई होप कि आप खुश होंगे, अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हमारे पास एक इंटेक्स का 2.1 होम थिएटर रिपेयरिंग के लिए आया है। तो देख सकते हो, ये इंटेक्स कंपनी का है और मोस्टली आपने ऐसा देखा होगा या जो भी वीडियो देख रहे किसी ना किसी के घर में ऐसा होम थिएटर होगा। तो 2.1 ये होम थिएटर है और दोस्तों काफ़ी अच्छा इसका साउंड आउटपुट रहता है और मॉडल भी पुराना है। तो इसमें दोस्तों ये ब्लूटूथ वगैरह नहीं है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं दिखा देता हूँ कि यहाँ पे देखिए, मैं प्लग इन कर देता हूँ इसको। ये देखिए, तो जहाँ पे मैंने वायर लगाया तो इसके अंदर धमक की आवाज़ आई, यानी ये वैसे ऑन है। ठीक है, तो अभी दोस्तों इसके पीछे हम दोनों स्पीकर लगा देंगे। ठीक है, तो स्पीकर को मैं पहले चेक करवा देता हूँ आपको यहाँ पे। तो चेक कराने के लिए कोई भी सेल बैटरी ले लेना और उससे टच कर देना। तो ये देखिए यहाँ पे ठीक है। अभी जो दूसरा स्पीकर है उसको भी हम चेक करवा देते हैं आपको कि ये ठीक है, ख़राब है। तो इस टाइप से आप अपने दोनों स्पीकर को चेक कर सकते हो। अभी दोस्तों यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। जो हमारा आउटपुट सेक्शन है, एक इनपुट है। तो दोस्तों इसके बीच में देखिए ब्रैकेट ऐसे दिया हुआ है। तो ऊपर नीचे का ये हमारा आउटपुट है, ये इनपुट है। तो यहाँ पे हमको लगा देना है। ठीक है, यहाँ पे हमने स्पीकर को लगा दिया है और यहाँ पे स्पीकर 2 लगा दिया है और यहाँ पे हमने कनेक्ट कर लिया है। अभी दोस्तों इसका जो ये वायर होता है ऑक्स वाला, ये हम यहाँ पे लगा देते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने लगा दिया है और यहाँ पे हम टच करते हैं तो किसी प्रकार का भी साउंड नहीं आता है। मैं एक बार आपको आगे से वॉल्यूम भी करके दिखा दूँगा। ये देखिए पूरा वॉल्यूम है, तो किसी प्रकार का यहाँ से वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, यानी इसके अंदर साउंड का जो आउटपुट है उसका प्रॉब्लम है। तो अभी दोस्तों ये पिन सारी हटा के हमको पीछे से इसको खोल लेना है। खोल लिया है, अभी इसको ओपन करेंगे। यहाँ से वायर पकड़ के हल्का सा खींच लेना है। ठीक है, तो दोस्तों उसके बाद में आपको इसका जो बोर्ड है उसको फिजिकली आपको चेक करना है कि जितना भी कंपोनेंट है कोई फूला ना है, जला ना है। तो यहाँ पे आप देखिए पूरा सर्किट बोर्ड है। तो इसको हम आईसी पे ऐसे टच करके देखेंगे। ठीक है, अभी इसका स्पीकर आपको लगा लेना है क्योंकि हो सकता है हमारी मेन लीड ख़राब हो। तो यहाँ पे हमको आउटपुट के अंदर ये लगा लेने हैं दोनों स्पीकर और यहाँ पे उंगली पे हमको इस टाइप से देखिए ये देखिए। तो दोस्तों अभी हम एक बार इसका जो लीड होता है उसको चेक करके देखते हैं। तो कहीं भी आप जाते हो रिपेयर कराने के लिए या खुद से करते हो तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। फिजिकली आपको पूरा बोर्ड देखना है, कहीं से जला नहीं है, डैमेज नहीं है, कौन सा कंपोनेंट ओपन है, कौन सा नहीं है। तो अभी हम एक बार इसका जो मेन लीड होता है उसको चेंज करके फिर हम चला के देखते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो वीडियो के साथ बने रहें। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे वायर ले ली है, कॉपर की है, ओरिजिनल है। और इसको अभी हम ये देखिए यहाँ पे लगा के देखते हैं। ये लगा दिया है, अभी यहाँ पे टच करके देखते हैं हम। तो दोस्तों अभी भी कोई आवाज़ मान लो नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अभी हमको क्या चेक करना है, यहाँ से आवाज़ हमारा जा रहा है। ये जो वायर है ये आगे गया हमारे टोन में से फिर वापस घूम के आ गया यहाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो म्यूजिक हमारा है। ठीक है, तो अभी आगे का जो टोन है वो चेक करना है। इसको हमने यहाँ से हटा लिया है और इसको एक बार वैसे ही पैक कर देंगे जैसे खोला था। अभी जो आगे का पार्ट है इसको खोलना है। तो दोस्तों ये चिपका हुआ होता है, या तो थोड़ा हीट करके खोलिए या फिर जो स्क्रू ड्राइवर होता है वहाँ उससे आपको आराम से करना है, नहीं फिर टूट जाएगा ये। ठीक है, जैसे यहाँ से डाल के आपको इस टाइप से सब सारा लूज करवा लेना है। ये देखिए इस टाइप से आपको इसको खोल लेना। मैं एक बार खोल लेता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो आप, इसको ओपन कर लिया है
और अभी हम यहाँ से इसको डायरेक्ट करके देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो टोन है वो ख़राब है, तो टोन चेंज कर लेना। मैं एक बार फटाफट से कर लेता हूँ, फिर चला के दिखाता हूँ। जाना मत, आपको अपने होम थिएटर के डिब्बे की कसम, जाना मत। तो फ्रेंड देख सकते हो इसके अंदर कितना डस्टिंग है। ये देखिए, ये पूरा इसके अंदर जाता है। कैसे जाता है, यहाँ से हवा अंदर बाहर जाती है तो उससे डस्ट लग जाती है। ठीक है, तो आप इसका वॉल्यूम भी चेंज कर सकते हो, वरना इसका एक बार सफाई कर लेना है आपको किसी भी ब्रश से। तो अभी मैं करके दिखाता हूँ आपके सामने। ठीक है, यहाँ से तो देखिए हमने साफ़ कर लिया। अभी आपको करना क्या है, या तो जो पीसीबी क्लीनर आता है वो, या पेट्रोल होता है, उसको इस टाइप से आप इनको तीनों के अंदर मार लेना है। ठीक है, इसे हिसाब से मारना है कि थोड़ा इनके अंदर चले जाए। अब हो गया। अब इसको फटाफट से इधर इधर करना है, ऐसे ऐसे। तो इसमें जो कार्बन होगा, डस्टिंग होगी, वो हो जाएगा। ये देखिए, तो हमारा जो टोन अच्छे से वर्क करने लग जाएगा। एक बार चला देता हूँ, मैं दिखाता हूँ आपको। देख सकते हो आवाज, ये देखिए। आवाज सुन रहे होंगे आप, ये देखिए, थोड़ा नजदीक से सुना देता हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड इस टाइप से कोई भी होम थिएटर हो आप रिपेयर कर सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।